अभी फ्रिज के पास आया हूँ, देख रहा हूँ एक साउंड किस चीज़ का है। तो ये फ्रिज सैमसंग का डबल डोर है, इन्वर्टर। तो इसको भी देख रहा हूँ, ये अंदर से जो है पंखा का आवाज़ आ रहा है। लेकिन ये पंखा का आवाज़ क्यों आ रहा है, इसको खोलते हैं फटाक से, उसके बाद देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। अभी पता चल जाएगा, तुरंत ठीक हो जाएगा, तुरंत ठीक हो जाएगा। क्या हाल है, पूरा आईएस पे अंदर अंदर कोई भी पार्ट, बाई मेटल हो, हीटर हो, कुछ भी खराब है, इसके लिए पूरा आईएस जम चुका है। अभी इसको चेक करेंगे इस पर प्रॉब्लम क्या है। अभी जो आवाज़ आ रहा था ना, फैन के ब्लेड का आवाज़ आ रहा है, इस पे जो बर्फ जो है, आइस जो है, ये टच हो रहा था, इसलिए आवाज़ आ रहा था। अब इसको बर्फ को हटाते उसके बाद चेक करते क्या दिक्कत है।